बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप सबको मेरे चैनल टेस्ट एंड टिप्स में खुश आमदीद। आप सब कैसे हैं? अल्लाह करे आप सब खैरियत से हों। आज मैं आपको चिकन पॉप्सकॉर्न की ओरिजिनल रेसिपी देने जा रही हूँ। ये बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में बनेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। चिकन पॉप्स बनाने के लिए मैंने 3 पाव चिकन बोनलेस लिया है और इसके तकरीबन 1 से 1.5 जो है इंच के मैंने पीसीस काट लिए हैं। अब इसके अंदर मैं 1 खाने का चम्मच सोया सॉस, 1 खाने का चम्मच सिरका, 1 खाने का चम्मच लेमन, नमक मैंने अपने टेस्ट के मुताबिक लिया है, तकरीबन 1 खाने चम्मच से कम है। लाल मिर्च भी मैंने अपने टेस्ट के मुताबिक ली है, 1 खाने का चम्मच। अदरक पाउडर तकरीबन हाफ टी स्पून, काली मिर्च हाफ टी स्पून, ऑर्गेनो हाफ टी स्पून, हाफ टी स्पून अदरक लहसुन पाउडर, पेपरिका हाफ टी स्पून और हाफ टी स्पून काली मिर्च और 1/4 टी स्पून जो है ये मैंने टाटरी ली है जो इसको टेंडर करेगी। इन सब चीज़ों को मैं इसमें डाल के अच्छे से इसको मैरिनेट करके इसको 20-25 मिनट के लिए रख दूँगी। इसको मैं 20 से 25 मिनट के लिए रखने के बाद इसको मैं फिर इसको फ्राई करने का तरीका बताऊंगी। अब मैं इसमें एक अंडा डालूंगी। उसको अच्छे से इस तरह मिक्स करके अब मैं इसे सबको मैदे में डाल दूंगी। इसको मैं मैदे में अच्छे से डिप करूंगी। और इसको मैं निकाल के ठंडा पानी रखा है, इस ठंडे पानी में एक दफ़ा इसको इसमें से गुजारूंगी। अब मैं इसको सबको निकाल के अब मैं देखें फ्रेंड्स, ये मैंने सारे जो थे जितने भी चिकन पॉप्स थे इनको मैं मैदे में से गुजार के अब मैं इसको मैं ठंडे पानी में डालती हूँ। इस तरह गुजारने के बाद अब मैं इसको अच्छा सा स्टेन कर लूँगी और इसको मैं वापस मैदे में डाल दूँगी। अब देखें पानी में से गुजारने के बाद मैंने इसको दोबारा मैदे में डिप कर दिया है। और अब मैं इसको इसी तरह निकालती जाऊँगी, सारा मैदा झाड़ के अब मैं इसको इसी तरह निकाल दूँगी। उसके बाद हम इसको फ्राई करेंगे। पानी के में से गुजारने के बाद मैंने इसको दोबारा मैदे में डाल दिया था और मैदे में डालने के बाद अब मैं इसको वापस दोबारा मैदे में से निकाल के एक साइड पे रख रही हूँ और इसके अंदर जितना फालतू मैदा था वो मैंने सारा निकाल दिया है। अब आप इसको जिस मर्ज़ी शेप में दे लें, इस तरह बेशक कर लें, गोल शेप देनी है गोल शेप दे लें, अगर इसी तरह रखना चाहती हैं इसी तरह रख लें। ये देखें गोल शेप में भी दे जा सकती है और इसको हम इसी जो इसकी अपनी शेप है इसी में भी पका सकते हैं। देखें जो शेप देंगे या वो शेप आ जाएगी इसकी। कढ़ाई में मैंने ऑयल गरम किया है, जब अच्छा सा गरम हो जाए तो अब इसके अंदर हम पॉप्स डालेंगे। अब आप जो आपको दिल करता है आप उसकी शेप दे लें। मैंने इसकी ओरिजिनल शेप में इसको बना रही हूँ।
अब इसके अंदर मैं 3 मिनट तक बिल्कुल चम्मच नहीं चलाऊंगी। 3 मिनट तक इसी तरह फ्राई होंगे। 3 मिनट के बाद इनकी मैं साइड चेंज करूंगी। 3 मिनट के बाद मैं इसको अब इसकी साइड चेंज करने लगी। इसको आप फ्रीज भी कर सकते हैं। 3 मिनट कुक करने के बाद इसको आप बाहर निकालें और इसको फ्रीज कर दें, तो ये महीनों चलेंगे, बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। 1 महीने तक इसको आप इसी तरह स्टोर कर सकती हैं। अपने बच्चों के लिए लंच बॉक्स तैयार कर सकती हैं। इसको लंच बॉक्स तैयार करें। 3 मिनट निकालने के बाद हाफ कुक करके रख लें और उसके बाद इसको दोबारा बनाने लगेंगे तो 5 मिनट इसको फ्राई करेंगे। इस टाइम मैं इसको तकरीबन 10 मिनट फ्राई करूँगी, क्योंकि मैंने फ्रीज नहीं करने, इसलिए मैं इसको फुल कुक करूँगी। अब मैं इसको 5 मिनट से 7 मिनट तक मज़ीद इसको फ्राई करूँगी। आपको चिकन पॉप्स के साथ आपको मैं इसकी सॉस बनाना सिखाती हूँ। आपने जितनी भी आपकी रिक्वायरमेंट है आप उस हिसाब से ले लें। मुझे आधा कप मायोनीज़ लिया है। अब इसके अंदर मैं चिली गार्लिक सॉस डालूँगी, 1 से 2 खाने के चम्मच। 1 लेमन जूस, हाफ़ टी स्पून से भी कम है मस्टर्ड पाउडर, नमक और काली मिर्च तकरीबन बराबर तीनों मकदारों में लिए मैंने। अब इसको अच्छा सा पेस्ट बना लें। आप इसके अंदर केचप भी डाल सकते हैं। अगर आपने केचप यूज़ करनी है आप केचप डालें। मैंने इसको ज़्यादा स्पाइसी बनाने के लिए इसमें चिली गार्लिक सॉस डाल दिया। इसको हम पॉप्स के साथ इस्तेमाल करेंगे, जो इंतहाई मज़े की और बहुत ही टेस्टी ये सॉस तैयार हुई है। इसे आप जितने तक पॉप्स रेडी होते हैं मैंने इसको आपको इसकी सॉस बनाना सिखा दिया। 5 से 7 मिनट गुजर चुके हैं। अब मैं इसको निकालूंगी। देखिए मैंने इन सबको फ्राई कर लिया है। अब मैं इसमें से आपको कुछ जो है स्वीट पॉपकॉर्न्स बनाकर सिखाती हूँ। स्वीट्स बनाने के लिए इसमें मैंने 1 चम्मच ऑयल डाला है। इसके अंदर अब मैं इसमें 1 खाने का चम्मच चीनी और 1 खाने का चम्मच मैं इसमें सोया सॉस डालूंगी। ये मैं आपको सिर्फ बताना चाह रही हूँ कि स्वीट्स जो हैं वो किस तरह बनेंगे, क्योंकि रेस्टोरेंट में स्वीट पॉपकॉर्न्स भी मिलते हैं और दूसरे भी। अब इसके अंदर इसको अच्छे से करने के बाद जब चीनी मिक्स हो जाएगी तो इसके अंदर मैं 1 चम्मच शहद डालूँगी। देखिए ये चीनी और जो है सोया से मिक्स हो गया। इसके अंदर अब हम 1 चम्मच शहद डाल देंगे और इसको भी मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अगर आपको सारे ये पसंद है तो आप इसी मिकदार में ज़्यादा कर लें और सबको स्वीट्स कर लें। मैंने इसमें थोड़े से स्वीट्स करने हैं, बाकी मैंने इसको इसी तरह सिंपल मैंने नमकीन ही इस्तेमाल करने हैं। दो से 3 मिनट तक इसको मैंने कुक किया। इसमें सोया सॉस, चीनी, थोड़ा सा 1 चम्मच ऑयल और इसके अंदर मैंने जो है हनी डाल के अब मैं इसके अंदर पॉप्स डाल दूँगी। बहुत मज़े के बनेंगे। इसी तरह आप सारे थोड़े थोड़े करके इसमें डालते जाएं। अगर आपने सारे करने हैं तो आप थोड़ी सी सॉस ज़्यादा बनाएंगे और इसको मैं अब निकाल लूँगी। ये देखें स्वीट्स जो हैं पॉपकॉर्न्स इस तरह शाइनी वाले और बहुत टेस्टी बनेंगे और ये हैं साल्टी। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो कमेंट्स करें, लाइक करें और रेस्टोरेंट स्टाइल के ये चिकन पॉपकॉर्न्स जो है एंजॉय करें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।